हेलो। ले जाए। कैन यू हियर मी? कैन एवरीवन हियर मी? यस सर। ओके, विल कंटिन्यू विद द थियरी डिस्कशन। द फर्स्ट थिंग दैट वी वांट टू डू टुडे, फर्स्ट थिंग इज फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस From a point to a line. Yesterday we did the perpendicular distance from a point to a plane. If you remember what we discussed yesterday, right? So let's say there is a line and there is a point P. I want this perpendicular distance. And the point P has position vector A. And the line equation R is given by B plus T times C vector. This is the equation of the line, and my point P is A vector. Its position vector is A, right? What is the perpendicular distance we have to find? So let's call this point Q. This is the foot of the perpendicular. So think about it and tell me if anybody has got any idea how we would do this question. I want to find out this distance, and I don't want you to try to remember any formulas. I want you to think about it and figure it out. So, what can you do to find out the length of PQ? Sir, we can assume a random point on Q that will be R, and we can write a vector R minus A, and that will be perpendicular to the vector C that is parallel to the line. Correct. So since this line equation is given, any point on the line can be given by this R vector, right? Yes, sir. So Q is a point on the line. So Q can be written as R vector, or basically B plus T times C, right? Now, what you can say is that PQ segment or PQ vector is going to be the position vector of Q minus position vector of P, so it will be R minus A. So this, which is basically B plus T times C minus A, right? This must be perpendicular to the line itself. And since it's perpendicular to the line, it will be parallel to the direction of the line. The direction of the line is C vector according to the equation, right? So we can say that PQ vector dot C vector should be zero. Correct? Yes, sir. So we'll say B plus T times C vector minus A vector dot with C will be zero. And this equation will give us the value of T. Correct? Yes, sir. From this equation, we can solve for T because we will do this. We will say it is B dot C plus T times mod C square minus A dot C is equal to zero. So T is equal to A dot C minus B dot C divided by mod C square, right? Correct. So basically, we are writing T as A minus B dot product with C. And this is how the formulas will be there in the book, right? This is coming as the T point. I hope everyone is understanding what I'm saying. This is the value of the scalar, right? Yes, sir. So if you want the point Q, what you can do is foot of the perpendicular Q is basically B plus T times C. So it will be B plus T times, so A minus B dot C by mod C square times C vector, right? And this point becomes your foot of the perpendicular, which is also a question that could have been asked, right? Is it clear to everyone what I'm doing right now? Yes, Yes. sir. So now, if foot of the perpendicular is known, the length of the perpendicular will be obviously just the modulus of QP vector, right? But that will be
QP vector, if you want to find out, you have to subtract A from this, right? Correct. Yes, sir. So, because this was position vector of Q, position vector of P is A. So QP vector would be B plus A minus B dot C divided by mod C square multiplied by C vector minus A vector. That would be my QP line segment, and I have to take modulus of this to find the perpendicular. To find the length of the perpendicular, I just take mod of this vector. The reason I'm showing you the steps is because even if you forget the formulas and all, you can always use common sense to figure out these things. You need to train that common sense. Is everyone understanding what I'm saying? Yes, sir. There is no need to memorize everything in this chapter. You can just obviously figure it out like this. सर 3D में एक फॉर्मूला होता है, जब मैंने पढ़ा था तो वो अभी ऐसा हम ही लोग थ्री डी फॉर्मेट नहीं कर था। रहे हैं, अभी नहीं थ्री डी मतलब नहीं ये कर रहे जो हैं। फॉर्मेट जो लिखा है ना, वैसा ही एक फॉर्मूला होता है, वो B क्रॉस C के साथ डॉट लेते हैं और फिर डिनोमिनेटर में मॉड लेते हैं ऐसे करके, मतलब। दैट्स व्हाई आई एम सेइंग डोंट ट्राई टू मग अप रैंडम थिंग्स। यस सर। ऐसा ही फॉर्मूला होता है, तुमको बताना पड़ेगा ना क्यों हो रहा है वो, कैसे यस आ रहा है। यस जस्ट सर। रैंडमली याद करके चलोगे तो कुछ भी फिर समझ में नहीं आएगा, और फिर कभी ये नहीं आइडिया आएगा कि कहाँ पे कौन सा फॉर्मूला लगेगा। यस सर, आइडिया क्लियर है ना सर। क्लियर। थियोरी पे ध्यान दो और फोकस इस पे रखो कि क्या क्या तुम खुद से कर सकते हो। खुद से करने का कॉन्फिडेंस रहेगा तो एग्जाम में खुद से होगा, राइट? द नेक्स्ट थिंग वी स्टार्ट लुकिंग एट इज वेक्टर प्रोडक्ट, एंड द फर्स्ट थिंग दैट वी लुक एट देयर इज इन जनरल यू मस्ट नो दिस ऑलरेडी बट आई विल टेल यू एनी वे। सो लेट्स से वी हैव ए वेक्टर एंड बी वेक्टर, एंड ए वेक्टर एंड बी वेक्टर आर रिटन इन टर्म्स ऑफ थ्री अदर वेक्टर्स एल एम एंड एन। सो बेसिकली एल एम एन आर थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स विच आर बेसिकली एन इंडिपेंडेंट सेट ऑफ वेक्टर्स। इंडिपेंडेंट सेट, थिंक ऑफ इट इन योर माइंड एज आई जे के। इट कुड हैव बीन आई जे के ऑल्सो, बट इट्स नॉट नेसेसरली दैट ऑलवेज द थ्री इंडिपेंडेंट वेक्टर्स विल बी आई जे के। इट कुड बी एनी रैंडम थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स। नाउ ए वेक्टर हैज बीन रिटन लाइक दिस, ए वन एल प्लस ए टू एम प्लस ए थ्री एन। सो वॉट एम आई सेइंग? आई एम सेइंग ए वेक्टर हैज बीन रिटन इन टर्म्स ऑफ द अदर थ्री, राइट? करेक्ट। यस सर। एंड बी वेक्टर हैज ऑल्सो बीन रिटन लाइक दिस इन टर्म्स ऑफ द अदर थ्री। हाउ डू यू नो दैट दिस इज पॉसिबल? बिकॉज ऑफ वॉट वी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस क्लास, एनी फोर वैक्टर्स आर ऑलवेज डिपेंडेंट, राइट? एनी फोर वैक्टर्स आर ऑलवेज गोइंग टू बी अ लेनियरली डिपेंडेंट सेट। वी हैव ऑलरेडी डन दिस यस्टरडे। सो इफ आई टेक द फोर वैक्टर्स ए एल एम एन, दे फॉर्म अ लेनियरली डिपेंडेंट सेट, एंड ए कैन बी रिटन इन टर्म्स ऑफ द अदर थ्री, राइट? हियर एल एम एन इन साइड इज एन इंडिपेंडेंट सेट बिकॉज दे आर नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स। सर वी कैन ऑल्सो राइट एल वेक्टर एज लाइक नो, हियर, इट्स नॉट नेसेसरी लाइक दैट। आई मीन वी कैन राइट इट ना लाइक। इट डिपेंड्स, यू कैनॉट राइट एल इन टर्म्स ऑफ जस्ट एम एन एन, राइट? नो आई मीन टू से दैट वी कैन राइट एल इन टर्म्स ऑफ AMN। इट्स नॉट नेसेसरी बिकॉज ए, इफ इट वॉज इन द प्लेन ऑफ एम एन एन, देन कैन यू राइट एल इन टर्म्स ऑफ एम एन एन एंड ए? नो सर। मान लो ये जे है, ये के है, और ए इज टू जे प्लस के, आई को लिख सकते हो उसके टर्म्स में। और नहीं सर, नहीं लिखना है। तो समझ रहे हो क्या हो रहा है? यस सर। एल एम एन वर द थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स। उनके टर्म्स में कोई भी और वेक्टर को लिखा जा सकता है, बट इफ यू डोंट हैव अ थ्री पेयर ऑफ नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स,
It is not guaranteed that you can write any random fourth vector in terms of those three. Okay, sir, clear. Is everyone understanding what I'm saying right now? Yes, sir. I hope it is clear what we are saying. Any four vectors are always dependent, but it's not necessary that any one of them can be written in terms of any other three. It's not guaranteed like that. What you can say is if LMN were IJK, any fourth vector will always be written in terms of these three, right? Is that clear? Am I making myself clear? यस सर, यस सर, बट ऐसे नहीं बोल सकते हैं कि एल को लिख सकते हैं ए और एम एन एन के बीच में, बिकॉज आई हैव जस्ट शोन यू एन एग्जाम्पल. एल वॉज आई और ए और एम और एन आर इन टर्म्स ऑफ जे एंड के, दीज आर इन द सेम प्लेन. यू कैन नेवर रीच द आई वेक्टर फ्रॉम दीज थ्री. सो यू हैव टू बी वेरी प्रिसाइज विथ वॉट यू आर सेइंग. बट राइट नाउ आई एम सेइंग दैट वी हैव रिटन ए एंड बी इन टर्म्स ऑफ एल एम एंड एन. नाउ वॉट यू नीड टू फिगर आउट इज हाउ टू डू ए क्रॉस बी. सो नॉर्मल मेथड ऑफ ए क्रॉस बी इज जस्ट डू एसोसिएटिव लॉ एंड प्रोडक्ट्स, राइट? आई होप एवरीवन नोज हाउ टू डू वेक्टर प्रोडक्ट. यस सर, सो द रीजन आई एम शोइंग यू दिस इज बिकॉज यू शुड नो दिस डिस्क्रिमिनेंट फॉर्म. आफ्टर यू डू ऑल द कैलकुलेशंस इट विल कम आउट लाइक दिस. ए क्रॉस बी विल बी एम क्रॉस एन एंड देन एन क्रॉस एल एंड देन एल क्रॉस एम एंड इट विल बी ए वन ए टू ए थ्री बी वन बी टू बी थ्री. दिस इज गोइंग टू बी योर फाइनल क्रॉस प्रोडक्ट. Remember that this is the version that you use for IJK. If it was IJK, this is what you have been using all the time, if you remember. Notice that J cross K would be I, right? And K cross J cross K is I, K cross I is J, and this would be my K cross I11. I cross आई क्रॉस जे, J, which is K, right? नॉर्मली तुम जो अभी तक किए हो, अभी तक तुमने ये देखा होगा ना, आई जे के ए वन ए टू ए थ्री इज द वे टू डू डॉट क्रॉस प्रोडक्ट. आई होप एवरीवन हैज सीन दिस बेसिक थिंग व्हेन द वेक्टर्स वर रिटन इन टर्म्स ऑफ आई जे के ए एंड बी. यस सर, ऐसे ही निकालते हो ना क्रॉस प्रोडक्ट, सर, या फिर तुम ऐसे करते हो कि ब्रैकेट्स के थ्रू यू मल्टीप्लाई इट एंड फिगर इट आउट, राइट? You can do one at a time associative product, right? This into this plus this into this plus this into this, right? What I am doing right now is generalizing that result, not just in terms of IJK, but also in terms of any three random vectors L, M, N. So I hope everybody is understanding how you would come to this. We are coming to this by simply doing the term by term multiplication and collecting all the terms which are similar, taking common and stuff. सबको समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? यस सर, The reason I am saying this in the class is because sometimes they will make it complicated like this and then people get confused because it's not IJK. You could have been given L vector is some I plus 2j and M vector is some 2i minus j and N vector is some 3i plus k. और उसके बाद फिर पूछ रहे हैं क्रॉस प्रोडक्ट. डू यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? यस सर, सो क्रॉस प्रोडक्ट का बेसिक डेफिनेशन इज दिस. इफ यू गो थ्रू द प्लेलिस्ट आई हैव डन द स्टैंडर्ड एप्लीकेशंस ऑफ क्रॉस प्रोडक्ट्स एंड ट्रिपल प्रोडक्ट्स इन माई प्लेलिस्ट. सो यू शुड गो थ्रू दैट. द स्टैंडर्ड एप्लीकेशंस लाइक एरिया ऑफ अ ट्राइंगल, वॉल्यूम ऑफ अ टेट्राहेड्रन, ऑल ऑफ दिस आई हैव डिस्कस्ड इन द वीडियोज इन माई प्लेलिस्ट.
So I will not go over it again. You should check it out yourself. What I want to discuss is some slightly different types of properties which you might not have seen. So we will go to properties of scalar triple product. Properties of scalar triple product. So here again, same concept as before. If A was written in terms of LMN, just like what we did now, and B was also written in terms of that, and C was also written in terms of that. So B1L plus B2M plus B3N, and C is also C1L plus C2M plus C3N, right? If that is the situation, then how do I find what I want to find is box product of ABC. Box product of ABC I want to find. So basically, what is this? This is A dot B cross C, right? So it is going to be a long set of calculations because B cross C, now you will have to write according to the rule I just showed you before, right? Do you remember the previous screen? Yes, sir. B cross C would be coming in terms of L cross M and so on, right? I hope everyone is following the discriminant that I showed you before, the determinant that I showed you before, right? After Yes, that, you sir. have to take dot product of that with the A, and then you should realize that उसमें आएंगे टर्म्स ऐसे एल क्रॉस एम, एम क्रॉस एन, ऐसे ऐसे टर्म्स आ रहे हैं इसमें, और एन क्रॉस एल, और इसमें अगेन एल एम एन आर देयर. सो व्हेन यू डू डॉट प्रोडक्ट विथ इट, मेनी टाइम्स द बॉक्स प्रोडक्ट विल वैनिश, बट समटाइम्स द बॉक्स प्रोडक्ट विल रिमेन. फॉर एग्जाम्पल, एल डॉट एल क्रॉस एम विल बी जीरो, राइट? यस सर, But L dot M cross N is not zero, right? So whenever you do L car dot product with these three, one of them will remain and two of them will become zero. And similarly for the other two also, right? yes sir. I hope everyone is following that simplification of this is just some four or five steps. You have to do it, right? So it's not Yes. some very difficult proof that we have to do. But after doing all that, you will be able to show that this will be equal to this thing. Discriminant of A1, B1, A1, A2, A3, B1, B2, B3, and C1, C2, C3 multiplied by the box product of LMN. Now, this formula is not usually shown. Because usually you are writing vectors in terms of IJK, right? Do you understand what I'm saying right now? यस सर, Yes. Usually इन तीनों वेक्टर्स को हम लोग IJK में लिखते हैं, अभी LMN में लिख रहे हैं. एंड द फॉर्मूला वर्क्स बिकॉज द बॉक्स प्रोडक्ट ऑफ IJK इज एक्चुअली इक्वल टू 1. तो यूजुअली इट इज इनफ टू जस्ट राइट दिस डिस्क्रिमिनेंट, डिटर्मिनेंट. मैं बार बार डिस्क्रिमिनेंट बोल रहा हूँ. This determinant is enough, right? But that is only happening in the case where we are writing the vectors in terms of IJK. But if it was in terms of three random general vectors, I also have to multiply with the box product of LMN. Is it clear? यस सर, यस सर, थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो खुद से प्रूव हो जाएगा ये. दिस इज नॉट सम डिफिकल्ट प्रूफ, सो आई एम नॉट गोइंग टू गेट इन टू दैट. द नेक्स्ट पॉइंट दैट आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट इज दिस, हाउ टू एक्सप्रेस एक्सप्रेस एनी वेक्टर आर एज अ लीनियर कॉम्बिनेशन, लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स, थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स ए बी एंड सी. फर्स्ट ऑफ ऑल,
ये प्रॉब्लम को अप्रोच करने से पहले यू नीड टू रियलाइज दैट व्हाई आर वी सेइंग वी नीड थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स, व्हाई डू वी नीड थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स, व्हाई नॉट थ्री कोप्लेनर वेक्टर्स? सर, बिकॉज थ्री नॉन कोप्लेनर विल बी लीनियरली इंडिपेंडेंट एंड वी कैन जनरेट एनी राइट वेक्टर इन द स्पेस. राइट इफ यू हैव थ्री वेक्टर्स इन द सेम प्लेन देन इट इज नॉट गारंटीड दैट यू विल एवर बी एबल टू जनरेट एनी वेक्टर दैट गोज आउट ऑफ द प्लेन, राइट? लाइक यूजिंग एनी थ्री वेक्टर्स इन द सेम प्लेन यू कैन नेवर जनरेट दिस वेक्टर, राइट? बट इफ वन ऑफ देम ऑल्सो इज आउट ऑफ द प्लेन, राइट? लेट्स सपोज बी एंड सी आर इन अ प्लेन बट ए इज मेकिंग एन एंगल विद द प्लेन, राइट? सो बेसिकली ए हैज गॉन आउट ऑफ द प्लेन. नाउ यूजिंग ए बी एंड सी इट इज गारंटीड यू कैन जनरेट एनी अदर वेक्टर इन स्पेस. इज एवरीवन क्लियर ऑन दिस पॉइंट? इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, यस सर. क्योंकि सम कॉम्बिनेशन ऑफ ए प्लस सम कॉम्बिनेशन ऑफ बी एंड सी, यूजिंग जस्ट बी एंड सी यू कैन एनी वे रीच ऑल वेक्टर्स इन दिस प्लेन, राइट? यस सर. तो बस एक ए ऐड अगर हो गया तो तुमको पूरा अपर एंड डाउनवर्ड स्पेस इज नाउ एक्सेसिबल टू यू, राइट? बिकॉज ए गिव्स यू अ वर्टिकल कंपोनेंट, राइट? इज एवरीवन अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग? यस सर. यस सर. जस्ट बिकॉज ऑफ वन नॉन कोप्लेनर पार्ट ए इट मेक्स इट होल स्पेस ऑफ 3 डिमेंशंस इज अवेलेबल नाउ फॉर यू, बिकॉज ऑलरेडी एनी टू डिमेंशनल वेक्टर इन द प्लेन हियर इज यू कैन एक्सप्रेस इट यूजिंग बी एंड सी. सो दैट इज द लॉजिक बिहाइंड व्हाट इज हैपनिंग हियर. बट नाउ वी विल कम टू द एक्चुअल पॉइंट, लाइक हाउ डू आई से आर वेक्टर आई हैव टू राइट इन टर्म्स ऑफ थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स. सो लेट्स से आर इज इक्वल टू एक्स विच इज अ स्केलर ए प्लस वाई बी प्लस जेड सी एंड वी हैव एक्स वाई जेड आर स्केलर्स. आर पर्पस इज टू फाइंड द वैल्यूज ऑफ दीज स्केलर्स, ओके? दैट इज वॉट इट मीन्स टू बी एबल टू राइट आर इन टर्म्स ऑफ ए बी सी, राइट? यू शुड नो विच स्केलर्स टू राइट, राइट? इज एवरी वन फॉलोइंग वॉट आई एम सेइंग? यस सर. यस यस. तो ये स्केलर्स कैसे निकालेंगे, दैट्स द पॉइंट. कि हाउ वॉट शुड बी द स्केलर दैट इज मल्टीप्लाइड विथ ए, वॉट शुड बी द स्केलर मल्टीप्लाइड विथ बी एंड वॉट शुड बी द स्केलर मल्टीप्लाइड विथ सी सो दैट वी कैन एड ऑल थ्री एंड गेट आर वेक्टर. सो दिस इज अ स्टैंडर्ड आइडिया एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इन मेनी प्रॉब्लम्स यू विल हैव टू डू दिस. सो वॉट वी डू इज वी डू डॉट प्रोडक्ट विथ बी क्रॉस सी फॉर एग्जाम्पल बोथ साइड्स, ओके? So let's do dot product with b cross c both sides. So you'll get x, it's a scalar, and it becomes a dot b cross c here. And notice that this will vanish and this will vanish. Because b dot b cross c is 0 and c dot b cross c is also 0, right? Do you understand why these two are 0? So these two are 0 because they are perpendicular to each other, right? So now we are left with x into box product of ABC, right? And this side is box product of RBC, correct? So x is coming as what? Your RBC divided by box product of ABC, right? सिमिलरली अगर वाई निकालना होता तो वी विल डू डॉट प्रोडक्ट विथ सी क्रॉस ए, राइट? अगर वाई निकालना होता तो वी विल डू दिस आर इज इक्वल टू एक्स ए प्लस वाई बी प्लस जेड सी. सो वी विल डू डॉट प्रोडक्ट विथ सी क्रॉस ए, वी विल गेट 0 प्लस वाई बी डॉट सी क्रॉस ए प्लस 0. सो वाई इज इक्वल टू आर सी ए बॉक्स प्रोडक्ट डिवाइडेड बाय बी सी ए, करेक्ट?
But BCA is the same as ABC, by the way, because of the property that if you rotate the letters by in a cyclic manner, it doesn't change the value, right? I hope everyone knows these standard basic things, right? यस सर, अगर ABC वेक्टर्स का बॉक्स प्रोडक्ट है तो उसको BCA भी बोल सकते हैं एंड CAB भी बोल सकते हैं, राइट? एज लॉन्ग एज यू डोंट ब्रेक द क्लॉकवाइज ऑर्डरिंग, करेक्ट? सो यस सर, वी हैव गॉटन वाई इज इक्वल टू बॉक्स प्रोडक्ट ऑफ RCA बाय बॉक्स प्रोडक्ट ऑफ ABC, एंड सिमिलरली यू कैन गेट जेड ऑल्सो बाय डूइंग डॉट प्रोडक्ट विथ ए क्रॉस बी, एंड यू विल गेट जेड इज इक्वल टू RAB बाय ABC. And X we already got as RBC by ABC, right? Correct. यस So सर, finally we get this nice looking result that any vector in space can be written as RBC by ABC, और ये box product है ऊपर नीचे times X times A. This was my X, this is my A, plus RCA by ABC, B, plus RAB by ABC, C. So this is a general result which could be important in certain problems. So we are able to write any R vector in terms of three non-coplanar vectors. Now we have also found the scalars that are there, right? सबको समझ में आ रहा है ना ये? यस सर, ओके, नाउ अनदर प्रॉपर्टी दैट यू माइट नॉट हैव सीन बट इट इज समटाइम्स इंपॉर्टेंट इन प्रॉब्लम्स, इट हैज डेफिनेटली गॉट सम एप्लीकेशन. सो यू कैन प्रूव दैट इफ एल M N are any three non-coplanar vectors. First of all, जैसे ही ऐसा बोला गया, you should already realize that any vector can be written in terms of L M N, right? Correct? You should know that already, right? Then we have to prove that box product of L M N multiplied by the modulus of or multiplied by a box product of L M N would be a scalar and you are doing okay, you are multiplying it with okay, I am missing this point. One second, let me try to remember it. We are multiplying it with the box product of three other vectors A, B, C. If you are multiplying the box product of two vectors, now there is a way to prove that this will become this thing. L dot A, L dot B, L dot C. Divided by not divided by the second row is m dot a, m dot b, m dot c, and third row is n dot a, n dot b, n dot c, and the whole thing is a determinant. How would I prove this?
what I would say is ABC can be written in terms of LMN, right? You can say that ABC can be written as A1L plus A2M plus A3N, right? And what we have then is this box product we saw earlier would be the determinant A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3 times LMN. We saw this earlier, right? Correct. Yes, sir. Okay, maybe this is the wrong approach because A1, A2, A3 का तो mention भी नहीं है. So, one second, let me think. I want to prove this statement. So we can write it the vectors in determinant form. And then we can multiply it by row by row. हाँ वो तो कर ही सकते हैं नॉर्मल तरीका. और मल्टीप्लिकेशन ऑफ डिटरमिनेंट ही डायरेक्टली कर देंगे, राइट? तो यहाँ पे क्या आएगा, तीन ऑल सिक्स वेक्टर्स आई कैन राइट इन टर्म्स ऑफ आई जे के, राइट? एंड आई कैन राइट इट विल बी L1, L2, L3, M1, M2, M3, N1, N2, N3, एंड दिस इज अ डिटर्मिनेंट, राइट? एंड सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा, A1, A2, A3, B1, B2, B3, एंड C1, C2, C3. And now you just do product of two determinants, right? Product of determinants तुम row by row कर सकते हो ऐसे. This row with this row will give the first term, right? Is everyone understanding what I'm saying? This row with the second row will give us the second term here. Product of determinants आना चाहिए बस. कैसे करते हैं? Is everyone aware of how to do product of determinants? Yes, sir. Yes, sir. इस रो को इन तीनों रोज से करोगे मल्टीप्लाई तो फर्स्ट थ्री टर्म्स आएंगे, राइट? फिर सेकेंड रो को फिर से इन तीनों से करोगे तो ये सेकेंड, थर्ड और फोर्थ टर्म आएंगे, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ टर्म आएंगे. आई होप इट इज क्लियर दैट when you do L1 A1, L2 A2, L3 A3, that is simply L dot A, right? समझ में आ रहा है सबको L dot A कैसे हो गया वो? Here L, M, and N are all written in terms of I, J, K. And the components of it are L1, L2, L3, M1, M2, N3, N1, N2, N3. Similarly, A, B, C are also written in terms of I, J, K, and its components are A1, A2, A3, B1, B2, B3, C1, C2, C3. Is everyone following right now what I'm saying? Yes, sir. Okay. So after that, is it clear how this comes, this result? Yes, sir. Okay, so remember this result not because it will be directly asked, but because sometimes you might see questions where you have a situation like this. You have to somehow calculate this thing, A B C square, ऐसा चीज निकालना पड़ रहा है, राइट? तो ये हाँ सर, डायरेक्टली नहीं निकाल पाओगे. इसमें एल एम एन को ए बी सी बोल दो तो यू कैन डायरेक्टली डू इट लाइक दिस एंड से इट इज मॉड ए स्क्वायर ए डॉट ए डॉट बी ए डॉट सी, राइट? देन इट विल बी बी डॉट ए मॉड बी स्क्वायर बी डॉट सी एंड सी डॉट ए सी डॉट बी मॉड सी स्क्वायर. ये डिस्क्रिमिनेंट इज योर आंसर. द ओनली रीजन आई एम टेलिंग यू इज बिकॉज समटाइम्स आई हैव सीन प्रॉब्लम्स वेयर दिस हैज टू बी कैलकुलेटेड. इज इट क्लियर हाउ इट इज अप्लाइड देयर? यस सर, यस सर. एल एम एन को ए बी सी डाल देंगे तो यहां से इससे ये आ जाएगा, राइट? एंड दैट्स व्हाई आई एम टेलिंग यू दिस राइट नाउ. आई हैव सीन इट इन सम प्रॉब्लम्स सो यू शुड नो इट देन.
Next point that I want to talk about is वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट में कुछ कुछ एप्लीकेशंस हैं. हाँ, सो वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट के कुछ एप्लीकेशंस आई वांट टू डिस्कस. वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, सो फर्स्ट ऑफ ऑल रिमेंबर येस्टरडे वी हैव डन सो मेनी केसेस ऑफ इक्वेशन ऑफ प्लेन पासिंग थ्रू थ्री पॉइंट्स विथ गिवन पोजिशन वेक्टर्स. रिमेंबर दैट वी डिड ऑल द केसेस इन्वॉल्विंग विदाउट डूइंग ट्रिपल प्रोडक्ट्स येस्टरडे. वी वर डूइंग इट इन टर्म्स ऑफ प्लेन पासिंग थ्रू दीज थ्री पॉइंट्स विल लुक लाइक व्हाट. वी वर सेइंग दैट इफ थ्री वेक्टर्स आर कोप्लेनर, वी वर राइटिंग वन ऑफ देम इन टर्म्स ऑफ द अदर टू, राइट? डू यू रिमेंबर द लॉजिक ऑफ व्हाट वी वर डूइंग येस्टरडे? यस सर, सो नाउ वी कैन डू दैट इन अ स्लाइटली डिफरेंट वे. इक्वेशन ऑफ प्लेन थ्रू थ्री पॉइंट्स ए बी सी, ए बी सी का पोजिशन वेक्टर्स आर ए बी सी. वी नो ऑलरेडी दैट द वेक्टर्स ए बी ए सी आर कोप्लेनर, राइट? एंड इफ यू टेक अ रैंडम पॉइंट ऑन द प्लेन पी, देन आर माइनस ए इज बेसिकली योर ए पी, राइट? ए पी इज ऑल्सो कोप्लेनर, राइट, विथ ए बी एंड ए सी. डू यू अंडरस्टैंड वट आई एम सेइंग? यस सो इफ ए बी एंड ए सी आर कोप्लेनर, वट इज द डायरेक्शन ऑफ द नॉर्मल टू द प्लेन? नॉर्मल टू द प्लेन का डायरेक्शन क्या होगा? यू कैन इजिली से दैट द नॉर्मल टू द प्लेन विल बी इन द डायरेक्शन ऑफ ए बी क्रॉस ए सी, राइट? सर, करेक्ट. एंड सिंस दिस इज गोइंग टू बी योर नॉर्मल्स डायरेक्शन, यू कैन से दैट दिस वेक्टर विल बी परपेंडिकुलर टू दिस, नो? हाँ सो वी कैन से आर माइनस ए डॉट प्रोडक्ट विथ ए बी, ए बी इज बी माइनस ए, क्रॉस प्रोडक्ट विथ सी माइनस ए शुड बी जीरो, करेक्ट? डू यू रियलाइज दैट दिस विल ऑल्सो गिव मी अ वेक्टर इक्वेशन ऑफ अ प्लेन, एंड दैट प्लेन शुड पास थ्रू थ्री पॉइंट्स, राइट? इफ सबको समझ में आ रहा है कि क्यों ये प्लेन इक्वेशन करेक्ट हो जाएगा ये, हाँ सर, बिकॉज यू यस हैव अ वेरिएबल पॉइंट हियर एंड वी आर सेइंग दिस वेक्टर इज कोप्लेनर विद दीज टू. वन वे ऑफ सेइंग इट वॉज वॉट वी डिड येस्टरडे, वेर वी रोट दिस वेक्टर इन टर्म्स ऑफ दीज टू, राइट? टूडे वी आर डूइंग इट इन अ डिफरेंट वे. वी आर सेइंग दिस वेक्टर इज परपेंडिकुलर टू द नॉर्मल, एंड नॉर्मल इज क्रॉस प्रोडक्ट ऑफ दीज टू, राइट? सो वी आर गेटिंग दिस इक्वेशन, एंड इफ यू सिंप्लीफाई इट अ लिटिल बिट, यू विल गेट समथिंग लाइक दिस. आर माइनस ए डॉट प्रोडक्ट विथ बी माइनस ए क्रॉस सी माइनस ए इज जीरो. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये आएगा बी क्रॉस सी माइनस बी क्रॉस ए माइनस ए क्रॉस सी, और ए क्रॉस ए विल वैनिश, एंड वी हैव टू डू डॉट प्रोडक्ट विथ आर माइनस ए. सो लेट्स फर्स्ट डू द आर पार्ट ऑफ इट. सो यू विल गेट आर बी सी, नोटिस आर बी सी माइनस आर बी ए एंड आर ए सी माइनस आर ए सी, दीज आर बॉक्स प्रोडक्ट्स, ट्रिपल प्रोडक्ट स्केलर्स, माइनस ए बी सी, एंड ए का इसके साथ और इसके साथ जीरो हो जाएगा, राइट? हाँ एंड व्हाट यू आर गेटिंग इज यू कैन राइट इट लाइक दिस, आर बी सी प्लस आर ए बी, आई हैव रिवर्स द ऑर्डर हियर टू मेक इट सिमेट्रिकल, प्लस आर सी ए इज इक्वल टू ए बी सी, राइट? आई होप इट इज क्लियर टू एवरीवन. यस यस, सर, ओके. सो सिमिलरली यू कैन ऑल्सो डू द सिचुएशंस वेयर इक्वेशन ऑफ अ प्लेन पासिंग थ्रू वन पॉइंट एंड पैरेलल टू टू वेक्टर्स. राइट नाउ वी डिड प्लेन पासिंग थ्रू थ्री पॉइंट्स, बट दे आर सिमिलर एंड वी हैव ऑलरेडी डन इट यस्टरडे, सो आई विल नॉट रिपीट माई सेल्फ.
We'll go ahead and go to the next idea. Okay, so let me look at these two ideas. So, first of all, going into a little bit of 3D geometry, I want you to first try to think of what to do here. Find the reflection. Find the reflection of the point 2 comma minus 3 comma 4 in the plane 2x plus 3y plus 5z प्लस 2 इज इक्वल टू 0। ये आता है सबको करना है, ये हाँ सर, देखो कैसे बताओ कैसे करेंगे। द पॉइंट इज पी, आई वॉन्ट द रिफ्लेक्शन ऑफ इट क्यू। वॉट इज द आइडिया? उससे उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालेंगे प्लेन सर, इसको डबल कर देंगे। नहीं, परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना इज नॉट नेसेसरी। परपेंडिकुलर डिस्टेंस पूछा गया है अभी। सर फिर टू टू डी वाले डी आइडिया को 3D में एक्सटेंड करने पे हो जाते हैं। तो बताओ, स्टेप्स बताओ मुझे। कोई किसी को सही सही स्टेप्स बताना है, ऐसे ही नहीं बोलना है। सर मतलब वो बेसिकली फॉर्मूला ही है जो कि ऐसे हो जाएगा कि एक्स माइनस जो पॉइंट हम ले रहे हैं, तो एक्स माइनस टू अपॉन प्लेन में जो एक्स का कोएफिशिएंट है। नहीं, मुझे फॉर्मूला नहीं चाहिए। फॉर्मूला तो तुमने आइडिया, कोई कहीं भी और भी तुमने देख लिया है, कोई और भी से सीखे हो ना। यस सर, मुझे यस। फॉर्मूला का प्रूफ ओके चाहिए, एक्सप्लेनेशन चाहिए। फॉर्मूला सोचता हूँ। तो कोई भी बोल सकता है, उसमें कोई डाउट नहीं है। मुझे एक्सप्लेनेशन चाहिए कि कैसे आ रहा है रिफ्लेक्शन। सर ऐसे क्यू का कोऑर्डिनेट अज्यूम कर लेते हैं, फिर ये मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगा के इस प्लेन पे सेटिस्फाई कर सकते हैं। दैट इज वन वे टू डू इट, बट मिड पॉइंट वाला फॉर्मूला लगा के इस प्लेन पे सेटिस्फाई करने से पूरा नहीं मिलेगा, बिकॉज देर आर थ्री वेरिएबल्स। हाँ सर, यू हैव टू ऑल्सो मेक इट परपेंडिकुलर। हाउ विल यू डू परपेंडिकुलर? डॉट प्रोडक्ट 0। मतलब वॉट यू आर सेइंग हैज अ लिटिल चांस ऑफ वर्किंग, बट स्टिल आई फील लाइक यू आर नॉट ऑन द परफेक्टली नहीं बता रहे हो। देखो, क्यू को तुम रैंडम पॉइंट अस्यूम करोगे तो तुम्हारा थ्री अननोन्स आएंगे। हाँ सर, तो बताओ अब क्या करोगे? थ्री अननोन्स आ गए। हाँ ट्राई करते कुछ। तुम जो बोल रहे हो बेसिकली सही है, लेकिन कुछ कुछ चीज तुमको ध्यान से सोचना पड़ेगा ना, कि कोई भी रैंडम मिड पॉइंट थोड़े चलेगा। हाँ सर, सबको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? सर मतलब पहले नॉर्मल वेक्टर निकालेंगे। हाँ हाँ, पहले तो तुमको उसको नॉर्मल करना पड़ेगा ना, राइट? और निकालना उकालने का जरूरत ही नहीं है। यहाँ पे पता है ना, यहाँ पे क्या है, ये प्लेन के इक्वेशन से क्या पता चल रहा है इक्वेशन देख के। इफ यू रिमेंबर व्हाट वी डिस्कस्ड यस्टरडे, डोंट यू रिकॉल दैट इसमें ए बी सी आर स्पेशल नंबर्स, नॉट रैंडम नंबर्स। ए बी सी शुड बी द डायरेक्शन रेशियोज ऑफ द नॉर्मल, राइट, टू द प्लेन। यस सर, ये किसी को समझ में नहीं आता है क्या? क्यों मैं बोल रहा हूं कि ए बी सी डायरेक्शन रेशियोज ऑफ नॉर्मल टू द प्लेन है? बिकॉज यस्टरडे व्हेन वी डिड द प्लेन इक्वेशन, इफ यू रिकॉल, आर डॉट एन वॉज इक्वल टू डी, राइट? और आर डॉट एन वॉज इक्वल टू पी, याद है किसी को यस्टरडे क्या हो रहा था? यस सर, यस सर।
तो इसी को कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करोगे तो ऐसा इक्वेशन बन जाएगा ना ऐसा। हाँ सर, तो डॉट प्रोडक्ट जब लोगे, आर वेक्टर इज अ जनरल वेक्टर एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के विथ अ नॉर्मल वेक्टर हुज डायरेक्शन रेशियोज कुड बी ए आई प्लस बी जे प्लस सी के। तो ए बी सी क्या आ रहा है? डॉट प्रोडक्ट लोगे तो ए बी सी तो डायरेक्शन रेशियोज ऑफ नॉर्मल ही है ना। हाँ यस, सो व्हेनेवर अ इक्वेशन ऑफ द प्लेन इज रिटन इन दिस लिनियर फॉर्म यू ऑलरेडी नो द डायरेक्शन रेशियोज ऑफ द नॉर्मल टू द प्लेन, करेक्ट? यहां पे नॉर्मल टू द प्लेन है, डायरेक्शन रेशियोज आर 2, 3, 5, राइट? यस सर, तो अगर तुमको इस पॉइंट पे जाना है, यू हैव टू गो अलोंग द लाइन विथ डायरेक्शन रेशियोज 2, 3, 5, राइट? करेक्ट? यस तो एक कोई लाइन अगर तुमको बताना है, लाइन पासिंग थ्रू अ पर्टिकुलर पॉइंट हैविंग दीज डायरेक्शन रेशियोज, इट इज ऑब्वियस हाउ टू राइट द लाइन इक्वेशन। इट विल बी एक्स यस माइनस 2 बाई 2 इज वाई माइनस माइनस, सो प्लस 3 बाई 3 इज इक्वल टू जेड माइनस 4 बाई 5, राइट? यस सर, दिस इज द लाइन थ्रू पी एंड ऑल्सो नॉर्मल टू द प्लेन। आई होप सबको समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं। हाँ यस सर, सो कोई एक रैंडम पॉइंट ऑन दिस लाइन इजिली निकाल लोगे ना, टी इक्वल टू टी करके। तो यस सर। उसके बाद हम कोई फोटो परपेंडिकुलर भी कर सकते हैं। सब चीज कर सकते हो, लेकिन ये तरीका आना चाहिए ना पहले। रैंडम यस सर, पॉइंट ऑन दिस लाइन अब आएगा मेरा 2t + 2, 3t - 3 एंड 5t + 4, एंड नाउ आई नो दैट माई पॉइंट क्यू शुड बी लुकिंग लाइक दिस, राइट? करेक्ट? यस सर, एंड पॉइंट क्यू विल बी लुकिंग लाइक दिस, एंड इवन इफ यू वॉन्ट टू फाइंड फुट ऑफ द परपेंडिकुलर इट विल ऑल्सो बी लुकिंग लाइक दिस, बट द वैल्यू ऑफ टी विल बी डिफरेंट, करेक्ट? यस सर, अगर मान लो पॉइंट क्यू ऐसा आ गया, तो देखो कितना बड़ा एडवांटेज है कि यहां पे 3 वेरिएबल्स थे, यहां पे कितने वेरिएबल्स हैं? एक ही वेरिएबल है। एक ही वेरिएबल है, नाउ यू बिल्कुल कैन बिल्कुल डू द आइडिया दैट वाज सजेस्टेड अर्लियर, यू कैन से दैट द मिड पॉइंट ऑफ पी क्यू विल लाई ऑन द प्लेन, राइट? यस सर, मिड पॉइंट ऑफ पी क्यू इज माई आर, इट विल लाई ऑन द प्लेन, सो आई विल से 2t + 2 + 2/2, सो इट विल बी t + 2 एंड 3t - 3 - 3/2, तो इट विल बी 3t / 2 - 3 एंड 5t + 4 + 4, सो 5t / 2 + 4। दिस पॉइंट हैज टू लाई इन द प्लेन, सो इट विल सेटिस्फाई द प्लेन इक्वेशन एंड यू विल गेट द वैल्यू ऑफ टी फ्रॉम देयर, करेक्ट? यस। आई होप सबको ये आइडिया स्टेप्स पता चल गए, सब सब क्लियर होना चाहिए। इससे फुट ऑफ द परपेंडिकुलर भी आ जाएगा, अगर टी की वैल्यू पता चल गई तो मिड पॉइंट से आर भी पता चल जाएगा, राइट? हाँ सर, यस बट द सर, मेन थिंग दैट पीपल ऑलवेज फॉरगेट इज इफ अ प्लेन इक्वेशन इज गिवन लाइक दिस, यू ऑलरेडी नो द डायरेक्शंस ऑफ द नॉर्मल विच इज ए बी सी। तो ये वो चीज अगर भूल जाओगे तो तुमको जल्दी कभी नहीं होगा क्वेश्चन। लेकिन याद रखना है ना कि प्लेन के इक्वेशन में ही इंफॉर्मेशन है कि उसके नॉर्मल का क्या डायरेक्शन है, राइट? हाँ सर, ओके, नाउ आई वॉन्ट टू डू, सी यू हैव टू रिवाइज सम ऑफ द थियरी दैट आई हैव कवर्ड इन द वेक्टर प्लेलिस्ट, एंड द नेक्स्ट क्लास ऑनवर्ड्स वील बी डूइंग प्रॉब्लम्स, बट बिफोर दैट आई वॉन्ट टू डू सम मिसलेनियस टॉपिक्स दैट यू माइट नॉट हैव सीन। देयर इज टू अ फ्यू मोर थिंग्स दैट आई वॉन्ट टू डू। सो फर्स्ट थिंग इज यू माइट हैव सीन दैट देर इज अ, आई हैव सीन एट लीस्ट इन सम प्रॉब्लम्स, देर इज अ स्केलर प्रोडक्ट ऑफ 4 वैक्टर्स।
and I want you to understand how to calculate this. So किसी को आइडिया है कि कैसे करोगे इसको? सर उसको ए क्रॉस बी को एक वेक्टर मान के, ए क्रॉस बी को एक वेक्टर मान लेते हैं, एक्स डॉट सी क्रॉस डी है, ठीक है? तो इसमें सबको ये पता है ना कि एक्स डॉट सी क्रॉस डी भी कर सकते हैं इसको, ये पता है सबको? यस सर, यस सर, ये दोनों तो सेम ही चीज होता है ना, तो लेकिन इससे हमको बहुत बड़ा एडवांटेज आ जाएगा क्योंकि नाउ आई विल डू ए क्रॉस बी रिप्लेस इट विथ एक्स डॉट सी, राइट? एंड देन आई विल डू अक्रॉस डी. एक्चुअली मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया है, वन सेकंड. आई वांटेड टू मेक इट अ वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट, नॉट अ स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट, सो आई हैव टू रीडू दिस. सो व्हाट आई वांट टू डू हियर इज आई वांट टू राइट इट एज एक्स क्रॉस सी डॉट डी. ये भी सेम है क्या? देखो, डू यू अग्री दैट दीज टू थिंग्स आर सेम? बिकॉज यस सर, दिस इज द सेम बॉक्स प्रोडक्ट, राइट? एवरीवन शुड अग्री दैट दीज टू थिंग्स आर सेम, राइट? यस, ओके, सो इफ इट इज सेम, नाउ सी व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ डूइंग दिस. वी कैन राइट ए क्रॉस बी क्रॉस सी इनसाइड एंड डॉट डी आउटसाइड. Now it is better because now I can simplify this because I know what to do here. It is a minus C cross A cross B, and now I'll simplify it by using normal vector triple product formula. So C dot B A minus C dot A B, right? With a negative sign and outside there is a dot D, right? इज इट क्लियर सो यस फार? क्या कर रहे हैं, समझ में आ रही है? सर, इसके यस बाद, अब क्या करेंगे कि आई विल जस्ट राइट इट आउट, एक्सपैंड इट. रिमेंबर दैट दिस ब्रैकेट इज अ स्केलर, तो इसमें कुछ अब नहीं करना है, ये भी एक स्केलर है, राइट? सो आई विल गेट माइनस सी डॉट बी एंड व्हेन आई ओपन द ब्रैकेट इट विल बी ए डॉट डी, राइट? And I will get plus C dot A, and when I open the bracket, it will be B dot D, right? Correct? यस Is everyone understanding? So this becomes my final result. A dot C multiplied by B dot D minus B dot C multiplied by A dot D. I hope what you have, we have done here is clear. यस सर, यस ओके, फाइन. ओके, वी हैव ऑलरेडी डन दिस. द वेक्टर प्रोडक्ट ऑफ फोर वेक्टर्स इज नॉट डिफिकल्ट, इट्स जस्ट अ लिटिल लॉन्ग. सो इफ आई हैड टू डू दिस, यू जस्ट हैव टू कंसिडर वन ऑफ देम एज एक्स, राइट? इसको सिंप्लीफाई कर सकते हो ना? यस सर, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो इसका दो डिफरेंट फॉर्म्स आएगा, समझ में आ रहा है सबको? दो डिफरेंट फॉर्म्स क्यों आएगा? बेसिकली व्हाट आई एम सेइंग इज केस वन, इज कंसिडर ए क्रॉस बी एज एक्स, राइट? तो ये क्या होगा, एक्स क्रॉस सी क्रॉस डी, राइट? तो इसमें सिंप्लीफाई कैसे करेंगे? एक्स डॉट डी सी माइनस एक्स डॉट सी डी, राइट? तो एक्स को आप वापस डाल दोगे तो ये हो जाएगा बॉक्स प्रोडक्ट ए बी डी सी माइनस बॉक्स प्रोडक्ट ऑफ ए क्रॉस बी डॉट ए बी सी डी, राइट? डू यू अंडरस्टैंड दैट दिस इज कमिंग एज द आंसर? यस बट केस टू अगर करते हो, और केस टू में करते हैं हम लोग सी क्रॉस डी को एक्स मान लेते हैं, राइट? तो इसमें क्या हो रहा है, ए क्रॉस बी क्रॉस एक्स, इसको आई विल रिवर्स इट फर्स्ट, सो माइनस एक्स क्रॉस ए क्रॉस बी एंड नाउ आई विल अप्लाई माई फॉर्मूला, इट विल बी माइनस
x dot b a, subtract from that x dot a b, राइट? सो व्हाट आई एम गेटिंग इज फाइनली ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा. एक्स डॉट ए विल एक्चुअली बी सी डी ए बी माइनस एक्स डॉट बी इज सी डी बी ए. डू यू सी द डिफरेंस बिटवीन द टू फॉर्म्स? दे आर लुकिंग वेरी डिफरेंट, राइट? इज एवरी वन अंडरस्टैंडिंग वॉट आई एम सेइंग राइट नाउ? यस सर, यस सर, बट दे आर द सेम थिंग, दे आर इक्वल टू ईच अदर, राइट? बिकॉज वी हैव सिंप्लीफाइड द सेम थिंग इन टू डिफरेंट वेज, राइट? सो ऐसा आ सकता है कि मल्टीपल करेक्ट क्वेश्चन आ सकते हैं जिसमें ऐसा ऑप्शन हो सकता है, दीज टू थिंग्स आर लुकिंग डिफरेंट बट दे आर द सेम थिंग. नॉट फॉर जेई मेन्स बट यू गेट द आइडिया व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, राइट? यस सर, ओके, देन वी हैव वेरी फ्यू थिंग्स दैट आर लेफ्ट दैट आई वांटेड टू डिस्कस. आई विल गिव यू सम होमवर्क. ओके, सो द होमवर्क इज दिस. फर्स्ट थिंग इज, इफ ए बी सी आर थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स, आई वॉन्ट यू टू एक्सप्रेस ए बी सी इन टर्म्स ऑफ बी क्रॉस सी, सी क्रॉस ए एंड ए क्रॉस बी. सबको समझ में आ रहा है मतलब क्या है इस क्वेश्चन का? हाँ सर, ए को लिखना है इन थ्री वेक्टर्स के फॉर्म में. यूजिंग दीज थ्री वेक्टर्स आई हैव टू गेट ए, यूजिंग दीज थ्री वेक्टर्स आई हैव टू गेट बी एंड यू हैव टू गेट सी. एंड आई वॉन्ट यू टू फिगर इट आउट कि कैसे एक्सप्रेस करेंगे, क्या क्या स्केलर्स लगेंगे ताकि ये हो जाए, राइट? देन द सेकेंड प्रॉब्लम इज द रिवर्स ऑपरेशन. सो इफ ए बी सी आर थ्री नॉन कोप्लेनर वेक्टर्स, what I want you to do is express B cross C, C cross A and A cross B as a linear combination of A, B and C. Basically, these two problems are converse of each other. Two ways to write the same thing in terms of the other three vectors, right? I hope everyone has understood what the question is. यस सर, ये खुद से करके लाना, ट्राई करके आना क्या है. देन द लास्ट थिंग दैट आई वॉन्ट टू डिस्कस, आई होप यू हैव रिटन डाउन द क्वेश्चंस. यस द लास्ट थिंग दैट वी वॉन्ट टू डिस्कस इज हाउ टू सॉल्व वेक्टर इक्वेशंस. यू माइट हैव सीन दिस मेनी टाइम्स इन प्रॉब्लम्स एंड ऑल एंड इट मस्ट बी कंफ्यूजिंग. कभी कोई ऑपरेशन करते हैं, कभी कुछ और करते हैं, ऐसा प्रॉब्लम देखा होगा तुमने, राइट? फॉर हाँ सर, एग्जाम्पल क्वेश्चन लाइक दिस, सॉल्व फॉर आर एंड यू आर गिवेन आर क्रॉस बी इज इक्वल टू ए क्रॉस बी. Here A and B are two given vectors, right? ये तो बहुत इजी है, बट यू नीड टू बी एबल टू सॉल्व इक्वेशंस लाइक दिस. देन अनदर सिचुएशन कुड बी वेयर वी हैव टू सॉल्व फॉर आर व्हेन वी आर गिवन आर क्रॉस बी इज इक्वल टू ए वेक्टर. हियर ए एंड बी आर टू वेक्टर्स सच दैट ए इज परपेंडिकुलर टू बी. सो इसमें एक स्पेशल कंडीशन भी है कि ए एंड बी आर सच दैट ए इज परपेंडिकुलर टू बी, वी हैव टू सॉल्व फॉर आर. इसमें कोई कंडीशन नहीं थी. ए एंड बी कुड बी एनी टू गिवन वेक्टर्स.
So such situations come very often in problems, and you need to have an ability to understand how to simplify these equations. थर्ड इक्वेशन ऐसे चार पांच इक्वेशंस मुझे डिस्कस करने हैं, चार इक्वेशंस. थर्ड इक्वेशन है ऐसे ये सॉल्व साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली फॉर आर वेक्टर वेयर वी हैव दीज कंडीशंस गिवन, आर क्रॉस बी इज इक्वल टू सी क्रॉस बी एंड आर डॉट ए इज इक्वल टू जीरो. And it is also given that A is not perpendicular to B. सबने ये लिख लिया है, ये सब तीनों लिख लिए हो. यस सर। ये थ्री केसेस है, और एक और फोर्थ इक्वेशन है. सो आई एम गोइंग टू रब ऑफ द फर्स्ट पार्ट हियर. फोर्थ इक्वेशन ऑल्सो वी नीड टू सॉल्व. फोर्थ इक्वेशन इज दिस, सॉल्व फॉर आर वेयर द इक्वेशन इज K टाइम्स R प्लस R क्रॉस A इज इक्वल टू B वेक्टर. हियर K इज नॉन जीरो स्केलर एंड A एंड B आर एनी टू गिवन वेक्टर्स. इन फोर इक्वेशंस का सॉल्यूशंस हम लोगों को सीखना है और इसका मतलब समझना है. इट इज नॉट थियरी दैट इज लाइक सुपर इम्पॉर्टेंट, बट आई हैव सीन टू मेनी क्वेश्चन लाइक दिस कमिंग इन एग्जाम एंड मेनी स्टूडेंट्स आर ऑलवेज कंफ्यूज कि इसमें करना कैसे है. बिकॉज सोल्यूशन में लगेगा कि डॉट प्रोडक्ट ले लो, क्रॉस प्रोडक्ट ले लो, और फिर कुछ कुछ रैंडम स्टेप्स करने हैं. हैव यू सीन क्वेश्चन लाइक दिस बिफोर? यस सर। यस सर। तो इसका जनरल मेथड होता है और इसका कुछ मीनिंग भी होता है, तो ये सब हम लोग को समझना है. तो पिछले पेज में जो दो क्वेश्चंस दिए हैं ना, एक्सप्रेस ए बी सी इन टर्म्स ऑफ बी क्रॉस सी, सी क्रॉस ए क्रॉस बी एंड वाइस वर्सा, और ये जो चार इक्वेशंस हैं इनको सॉल्व करने की कोशिश करो. वी विल डिस्कस दिस इन द नेक्स्ट सेशन एंड वी विल ऑल्सो स्टार्ट द डिस्कशन ऑफ द शीट्स दैट आई हैव सेंट. सो इफ यू हैव डन द रिविजन ऑफ द थियरी यू शुड स्टार्ट सॉल्विंग द शीट्स. सर सो दैट नेक्स्ट विल बी ऑन मंडे. मंडे। ओके। So work on all this, work on these four questions, four five questions, and work on the sheets. And we'll discuss the questions then. Sir, can Next. you please tell that why the volume of tetrahedron is 1/3 of A times area times height? It's a called calculus proof. You cannot do it without calculus, and you cannot do it at this. I mean, it can be done. It's the same proof that you would give for why the volume of a cylinder is 1/3 pi r square h. पता है उसका रीजन? नो सर। तो उसका प्रूफ कैलकुलस से होता है. इट्स अ प्रूफ बाय यूजिंग एरियाज ऑफ रेवोल्यूशन, और देर आर मेथड्स टू डू इट, बट इट्स नॉट इंपॉर्टेंट एट दिस स्टेज. डोंट हैव टू वरी सर अबाउट. फिजिक्स की तरह नहीं कर सकते सर, एलिमेंट लेके वैसे। वही बोल रहा हूँ ना, कैलकुलस की तरह. अच्छा लेकिन वो प्रूफ तुमसे कभी पूछा नहीं जाएगा. इट्स फाइन. यू ऑल्सो have to know how the area of a circle is pi r square. ये पता है कैसे होता है? बहुत सारे ऐसे चीज हैं जो बेसिक हैं, जो 9th 10th में भी सीखे हो. Why is the volume of a cube 4/3 pi r cube? ये सब सर, सब फॉर्म. सर्कल वाले का तो एक ऐसा एलिमेंट लेते ना, आर डी आर डी थीटा करके ऐसे, तो फिर उसका फाइनली इट्स ऑल कैलकुलस. हाँ, बट सम ऑफ इट डिपेंड्स ऑन हाउ यू वॉन्ट टू डू इट. इट डिपेंड्स ऑन वॉट यू आर डूइंग. द एलिमेंट यू आर डूइंग इज पोलर कोऑर्डिनेट्स. यू कैन डू इट लाइक दैट. बट यस अल्टीमेटली ऑल ऑफ दीज प्रूफ्स आर डिफिकल्ट कैलकुलस प्रूफ्स. इफ यू आर क्यूरियस यू कैन गो ऑनलाइन एंड फाइंड आउट द रीजन्स. दीज वर डन 2000 years अगो वेन कैलकुलस वॉज नॉट इवन इन्वेंटेड बाई ग्रीक साइंटिस्ट, ग्रीक मैथमेटिशियन, especially Euclid and Archimedes. Archimedes did all of these proofs, many of these proofs, but that time there was no calculus, so he did it with a very difficult method. But later we have calculus proofs for all of it.
but it's not something that is important right now for you. So that's why we are not going to be spending too much time on it. अगर तुम क्यूरियस हो तो जाओ कोई साइट पे, ब्रिलियंट की वेबसाइट पे जाओ, वहां पे विजुअली भी दिख जाएगा. यू हैव यू हर्ड ऑफ द साइट brilliant.com.org, आई थिंक कभी सुने हो ब्रिलियंट साइट के बारे में? नो सो हुएवर वाज आस्किंग मी द क्वेश्चन, आई थिंक इट वाज सम आदित्य और समवन, आई डोंट नो हु वाज आस्किंग. सर. सो गो टू द साइट फॉर ब्रिलियंट डॉट ओ आर जी, फाइंड वाई इज द वॉल्यूम, राइट दिस क्वेश्चन देयर, यू विल सी द विजुअल प्रूफ्स एंड ऑल फॉर इट. सर्कल को अनरोल करके प्रूफ करते हैं, कोन का वॉल्यूम, ये सब सबका वॉल्यूम जब निकालते हैं और प्रूफ करते हैं तो ज्योमेट्रिकली विजुअली दिख सकता है ये. लेकिन पिरामिड और टेट्राहेड्रन और इनका ज्योमेट्रिकली देखना थोड़ा मुश्किल है, तो अल्टीमेटली यू विल हैव टू रिजॉर्ट टू कैलकुलस फॉर इट, बट इट्स नॉट द टाइम टू डू ऑल दैट राइट नाउ. ओके, बहुत सारे ऐसे फॉर्मूलाज है जो तुम यूज कर रहे हो लेकिन उसका प्रूफ नहीं पता होगा. वॉल्यूम ऑफ अ कोन 1/3 पाई आर स्क्वायर क्यों है, 2/7 क्यों नहीं है, 3/5 क्यों नहीं है, समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? यस ये सब सब कर सकते हो लेकिन अभी इस पे फोकस मत करो. अभी अभी जो जेई का टारगेट है उस पे फोकस करो. अगर टाइम है तो क्यूरियोसिटी को सेटिस्फाई कर सकते हो, पता लगा लो. इफ यू हैव लर्न्ड कैलकुलस यू शुड बी एबल टू फिगर इट आउट फ्रॉम द एक्सप्लेनेशंस. एनीवे दैट्स ऑल फॉर नाउ, फोकस ऑन द लास्ट होमवर्क क्वेश्चंस आई हैव गिवन एट द एंड एंड ऑल्सो द शीट्स दैट हैव बीन गिवन. ट्राई टू वर्क आउट द शीट्स अगर थियरी कंप्लीट हो गई है तो, नहीं तो अगर थियरी कंप्लीट नहीं हुई तो डू द रिविजन ऑफ द थियरी एज मच एज पॉसिबल. सर, आई सी मोस्ट यू गाइज ऑन डेफिनेटली सर. मंडे, दैट्स ऑल फॉर नाउ टुडे. ओके बाय. थैंक यू सर. थैंक यू सर.